इसका नाम है क्राइसूला प्लांट। ये घर के लिए बहुत शुभ होता है। घर में धन की प्राप्ति होती है। मतलब जैसे आप घर के अंदर धन को खींचता है, अच्छा, इसे बोलते हैं क्राइसूला। क्रेसुला। और वैसे क्या कहते हैं इसको? इसको धन का कुबेर। धन कुबेर मिल गया, धन का कुबेर। ये तो ज़रूर लेना चाहिए, सभी को लेना चाहिए, क्योंकि इसमें क्या है कि धन का कुबेर है। अच्छा, इसकी पत्तियाँ कैसी है ये? पत्तियाँ वो तो कोई बात नहीं है, वो तो दूसरा भी मिल जाएगा प्लांट। अच्छा अच्छा।